मॉर्निंग एवरीवन एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो गाइस। तो ये वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ 3060 का पीसी बिल्ड विद Ryzen 5 5600X। तो सर हम लोग ने ये पूरे पीसी बिल्ड में अभी क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए। सो हाय गाइस, वेलकम टू क्लैरिन कंप्यूटर्स वंस अगेन। सो आज हम जो आपको पीसी बिल्ड दिखाने जा रहे हैं वो 1,05,000 के अंदर है एंड विद Ryzen 5 5600 विद RTX 3060। सो इस पूरे पीसी बिल्ड के अंदर में हमने क्या क्या कंपोनेंट सिलेक्ट किए हैं मैं आपको एक बार उसका ब्रीफ ओवरव्यू दे देता हूँ। सबसे पहले आते हैं प्रोसेसर पे जो कि Ryzen 5 5600X, ठीक है, ये प्रोसेसर हमने चूज किया है। साथ में हमने मदरबोर्ड चूज किया है B550 चिपसेट का, ASRock का B550M Pro 4। सो इसके साथ में हमने रैम जो सिलेक्ट की है वो है क्रूशियल बैलिस्टिक्स की RGB रैम 8x2 32 मेगाहर्ट्ज की CL16। दिस इज RGB 8x2 3200 मेगाहर्ट्ज क्रूशियल बैलिस्टिक। और इसके साथ में हमने जो SSD सिलेक्ट किया है वो है अगेन क्रूशियल की P2 500GB NVMe SSD। सो अब आ जाते हैं मदरबोर्ड, प्रोसेसर एंड रैम SSD के बाद में आ जाते हैं GPU के अंदर में। GPU हमने जो सिलेक्ट किया है वो है Zotac का 3060, राइट। सो Zotac के 3060 के बाद में हमने जो इसके अंदर में सिलेक्ट किया है वो है कूलर मास्टर का एक बहुत ही बेहतरीन कैबिनेट K501 RGB, राइट। इट्स अ फुल टावर कैबिनेट विद PSU बॉटम स्लोट, एवरीथिंग इज देयर। PSU हमने सिलेक्ट किया है वो अगेन कूलर मास्टर का 650 वाट ब्रोंज। सो ये पूरा कॉम्बिनेशन जो है ये आपको 1,05,000 के अंदर में हम ये पूरा पीसी बिल्ड बना के दे रहे हैं जो कि विद है Ryzen 5 विद 3060। ओके सर, टॉकिंग अबाउट कैबिनेट सर, ये कैबिनेट ये जो फैंस है ये RGB है कि ARGB है? सो दिस कैबिनेट इज अ RGB 1 एक्चुअली। इसके अंदर में एक और वेरिएंस आता है जो ARGB। हमने इस पीसी बिल्ड के अंदर में यही वाला कैबिनेट चूज किया है, बट कोई भी कंपोनेंट्स को हम एज पर द कस्टमर स्पेक्स के हिसाब से थोड़े बहुत चेंजेस कर सकते हैं। ओके और सर अभी आते हैं 3060 के ऊपर। 3060 का करंटली अभी कैसा है, लोगों को 1 लाख के अंदर 3060 चाहिए और 3060 का बिल्ड हम भी 1 लाख के अंदर में करके दे सकते हैं एज पर कस्टमर के बजट के हिसाब से कस्टम बिल्ड हम करके दे सकते हैं। सिंस हमने यहाँ पे AMD Ryzen का 5600X चूज किया है विद RGB रैम चूज किया है, सो द कॉस्ट हैज गॉन लिटिल बिट हायर ऑन द इट्स अबव 1 लाख। बट अगर किसी कस्टमर का बजट कम है तो वी कैन बिल्ड दैट accordingly his budget also. ओके और सर टॉकिंग अबाउट Ryzen 5 5600X, 5600X ये ओवरक्लॉकेबल प्रोसेसर है तो उसको एक लिक्विड कूलर सजेस्टेड है, बट अभी करंटली कैसे बजट के अंदर रहने के कारण हम लोग इसमें स्टॉक कूलर लगा सकते हैं? जी। सो ये पर्टिकुलर पीसी के लिए स्टॉक कूलर इज गुड एनफ क्योंकि कोई ओवरक्लॉकिंग का एज सच रिक्वायरमेंट नहीं है इस पीसी स्पेक्स के हिसाब से। सो हमने इसके अंदर में कूलर को अंदर में हमने स्टॉक कूलर को ही सिलेक्ट किया, बट अगर किसी कस्टमर को लिक्विड कूलर के साथ में पीसी बिल्ड चाहिए तो वी कैन ऐड ऑन दैट एज पर द कॉस्ट ऑफ द कूलर। ओके और ये कैबिनेट में सर कितना लिक्विड कूलर सपोर्टेबल है अगर कोई अपडेट करने जाए तो? 240 mm का लिक्विड कूलर वो आराम से लगा सकता है। ओके और सर ये 650 वाट हम लोग ने यूज किया है, तो 650 वाट 3060 के लिए रिकमेंडेड है? सर आराम से इट इज गुड एनफ फॉर 3060 बिल्ड। एक्चुअली 550 में भी हो जाएगा, बट सिंस हम थोड़ा सा अपग्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से एंड फ्यूचरिस्टिक के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं, सो हमने इसमें 650 वाट का PSU सजेस्ट किया है। ओके और सर टॉकिंग अबाउट मदरबोर्ड में कितना रैम्स हम लोग एक फ्यूचर में अपग्रेडेबल है? सो दिस मदरबोर्ड हैज 4 रैम स्लॉट। इसमें 4 रैम स्लॉट की अपग्रेडेबिलिटी है। हमने इसके अंदर में जो पीसी सिलेक्ट किया था हमने 2 रैम सिलेक्ट किए थे। कस्टमर बाद के अंदर में 2 रैम और भी अपग्रेड करके उसको क्वाड चैनल बना सकते। ओके और सर अभी आते हैं कंपोनेंट्स के प्राइसेस के ऊपर। मुझे आप सिंगल कंपोनेंट्स के प्राइसेस बता दोगे? एक ब्रीफ आइडिया दे देता हूँ कि एक अप्रोक्सीमेट जो कंपोनेंट हमने सिलेक्ट किया है वो क्या प्राइस ब्रैकेट पे है अगर वो कस्टमर कोई लेना चाहे। सो ये जो प्रोसेसर है Ryzen 5 5600X, ये अप्रोक्सीमेट 22,500 22,700 के ब्रैकेट पे आता है, राइट। अगेन द मदरबोर्ड जो हमने सिलेक्ट किया है ये समथिंग अराउंड 8,500 का है B550 चिपसेट का। जो रैम हमने 2 रैम सिलेक्ट किए हैं ये दोनों रैम अप्रोक्सीमेट 6,000 के अंदर में आ जाएगा। RGB रैम 5,900 to 6,000 के अंदर में आ जाएगा। SSD क्रूशियल की जो 500GB की SSD है ये अप्रोक्सीमेट 4,000 के ब्रैकेट पे है। द केस इज समथिंग अराउंड 3,500 का ये केस है। एंड अगेन द PSU इज समथिंग अराउंड 4,500 के आसपास का PSU है। और जो RTX 3060 है ये समथिंग अराउंड 56,000-57,000 के आसपास में। दिस आर द ऑल अप्रोक्सीमेट प्राइसेस, माइट भी थोड़े ऊपर नीचे हो सकते हैं एज पर द मार्केट एंड ऑल, बट दिस आर द अप्रोक्सीमेट MOP विच इज रनिंग इन द मार्केट। एंड ये पूरा कॉम्बिनेशन जो है हम 1,05,000 में कस्टमर को प्रोवाइड करते हैं। ओके और ये जो प्राइजेस सर आपने बताया ये इंक्लूडिंग GST प्राइजेस है, राइट? जी सर, ये सारे इंक्लूडिंग ऑफ GST प्राइसेस है, बट अगर कोई कस्टमर को शिपमेंट करनी है तो शिपमेंट की कॉस्ट एक्स्ट्रा लगती है। ओके तो गाइस ये था पूरा पीसी बिल्ड। आई होप कि वीडियो अच्छा लगा रहेगा। और सर मुझे आपको एक क्वेश्चन पूछना था अबाउट ग्राफिक कार्ड्स। ग्राफिक कार्ड्स अभी करंटली वापस प्राइसेस बढ़ना चालू हुए हैं। देखिए मैं पहले भी बोला हूँ
ग्राफिक कार्ड के प्राइसेस एज सच बढ़े नहीं है, इट इज़ प्योरली ए डिमांड सप्लाई गेम एक्चुअली। डिमांड सप्लाई जो सप्लाई चेन है, अगर वो उसके अंदर में थोड़ा सा भी मिसमैच रहता है तो प्राइसेस थोड़े से इन्फ्लेटेड हो जाते हैं। बट एज ऑफ नाउ ठीक है, थोड़े मटेरियल की अवेलेबिलिटी है एंड प्राइसेस आर क्वाइट स्टेबल दैन अर्लियर। राइट तो थैंक यू सो मच सर। और गाइस ये था पूरा वीडियो। आई होप कोई वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और सर का जो शॉप है, सर का शॉप का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, प्लस सर का जो वेबसाइट है clarincomputer.in उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो डू फील फ्री टू कॉन्टैक्ट हिम। और ये था पूरा वीडियो। लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड ऑल विशेस कम टू गाइस, बाय बाय।